एवरीवन, आप सभी लोग कैसे हैं। तो आज हम आप लोगों को सैटरडे स्टोरी दिखाएंगे। बहुत ही अच्छा हम लोग डेकोरेशन करके डिस्प्ले बहुत अच्छे से बनाए हैं, आप लोगों को दिखाएंगे। आप लोग मेरा वीडियो देखेंगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे, आप लोगों को अभी दिखाएंगे। और रिस्क उठाना हो तो बड़ा उठाओ, और लाइफ में अगर हमेशा खुश रहना है तो एक शेफ को पटाओ।